الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قلوا الله وحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد كذلك الله ربنا بسم الله صل على محمد وآل محمد صلوات هو بلند آواز نال اپنے اپنے مرحومین دی بلندی کے درجات واسطے خصوصاً بالخصوص بابا جی دی والدہ دی بلندی کے درجات واسطے خندہ پیشانی نال صلوات اللہ فرمان ہے محمد ابن المحمد دا علی ابن العلی دا متقی ابن المتقی دا امام ابن الامام دا سید ابن السید دا معصوم ابن المعصوم دا والی کاظمین دا والد زامن آہو دا ستویں لال ولایت فرمیندن جڑا بندہ ساڈی جات تے درود پڑھدا ہے کچھ بھی ہو سکدا ہے منافق نہیں ہو سکدا سارے صاحباں درود پڑھو دعا ہے سارے مہرباناں دا ٹرایا بانی مجلس دا پرخلوص اہتمام سردار دو عالم دی صف ماتم بچھائی پڑھن والے صاحبان دی پڑھائی میں حقیر دی نوکری کریمہ کائنات اپنی بارگاہ اچ قبول فرماوے ذکر عظیم دے صدقے مالک دوان اجر عظیم عطا فرماوے آمین سارے آکھ لینا حاصل مجلس حاصل ذکر دعا ہی ہوندی ہے تے دعا واسطے تسی سارے آئے ہو تے اللہ دی کائنات وچ حسین دے دربار تو وڈا دربار کوئی نہیں جڑا اس دربار چو نہیں نہ منگدا وہ بندہ بخت والا نہیں وہ بندہ بوہا بوہا منگدا ہے جڑا انہاں کولوں منگدا ہے وہ پھر کدوں بھی نہیں منگدا بھکھا رزق منگے دو چار پانچ سات سال دا نہیں دیندے ایڈے سخی نے نسل رجا چھڈ دے کوئی عزت طلبگار ہوئے کسے نو ابو ذر بنا دیندے کسے نو سلمان بنا دیندے کوئی بیمار شفا واسطے آوے انہاں دے جھولے بیماراں نوں انج دی شفا دیندے اوہ بیمار وقت پرواز کر کے آدا ہے کوئی میرے جیسا تو انہاں کول منگیا کرو نازک دور ہر شریف دی عزت محفوظ رہے جتنی تڑپ رکھ دیو جتنیاں ساواں بے قرار نے جتنا دل مچل دے اتنی بلند آواز نال آمین آخ دینا میرا مالک یوسف عسکری دے ظہور اچ تاجیل فرما صلوات انج دی پڑھو کہ مجلس تے رحمت دا نزول ہو جاوے اجازت ہے جی گزارشات دا آغاز کیتا جائے تھوڑا جا تساں مہربانی کرنی ہے تھوڑا جا بولیا ہے میں اتنا محسوس ہوئے کہ میری گل جناب دے اذہان جلیلہ دے دریچیاں نال ٹکرا رہی وی ہجری سونے محمد دا سونا مدینہ امت مصطفیٰ بولے جدے دل نو ٹھنڈ پئی ہے نہ محمد دا نام سن کے وہ بندہ ضرور بولے وی ہجری سونے محمد دا سونا مدینہ بنو ہاشم دا محلہ اللہ دے محبوب دی مسند محمد عربی دے علم اور حلم دا وارث
लफ्जा ने खरीदार हुए है। मुहम्मद अरबी दे इल्म और हिल्म दा वारिस लंगरे जमीन व आसमान नात के कुरान हर जंग दा गाजी बेहतरीन नमाजी नमाजी बंदे बोले है। सरापे हुस्नो जमाल लजपाला दा लजपाल काबे दा हज माशर दा जज शिया सुनिया दा कज इमाम जमन इमरान दा सोना चन अपनी मसनत ते तशरीफ फरमाए। पहला लफ्ज है लफ्ज तू वसूल करना है मैं पता लग जाना है मैं पढ़ना कितना है तेरा सुनन ते दिल कितना है। मसनत मुस्तफा ते मुर्तजा जलवा फिगन ने या जन्नत ते सरदारा ने बापे ते उन्हा ताहिर ते अकदस कदमा नु चुमिया जिन्ना नु चुम के मोरे नबूवत फखर कर दे रही है। शाबाश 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 बड़ी खूबसूरत ताई दे जी बड़ी एहसन तकलीद मालिक जिंदा हो जावे फरमावें। बाबे दे कदम चुम के शहजादगान फरमा रहे बाबा जान इजाजत होवे साडा दिल ले सी बैतुल्ला दा हज ना करा लिए तवज्जो जिदा कहना बैतुल्ला दा हज ना करा लिए। सखी फरमाते लख वारी जाओ अजीम इबादत पे अल्लाह दे घर दी ज़ियारत मगर चूंकि हालात अरब दे ठीक नहीं कुछ मुआफिज नाल ले लो। क्यों बाबा जान सैयद फरमाते रस्ते च मुश्किल बन सकती है। हुण पता नहीं कौन बंदा समझ के बोले ते कौन मुंह तले करके बह जाए आदि रस्ते च मुश्किल बन सकती है। जिदा मुश्किल का नाम आए हसन अगे बधे बाबा दे पैर चुमे हसन बादशाह फरमाते बाबा मुश्किल को नहीं पता हम मुश्किल कुशा के बैठे हैं। वाह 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 जिंदगी दराज हुए जी। मुश्किल को नहीं पता हम मुश्किल कुशा के बैठे हैं। सरकार फरमाया अमान मेरी हवाले मोहम्मद सरदारा रखते सफर बद्धा कायनात दियां नब्जा रुक गईयां मरहबा माशाल्लाह दियां सदावां बुलंद होईयां होरां कोलों तस्बीहां ढह गईयां मलाइका कोलों सजूद छुट गए जमीन ते रेत ते जर्रे जर्रे चो या हसन या हुसैन दी सदा बुलंद होई। सैबी किताबा दे ने कि जंगल च अध रात दा वक्त शहजादे के जंगल च पहुंचे जनाबे हुसैन हसन बादशाह दे पासे वे के फरमाते वीर हसन जी ओ आलमीन तू सोना हुसैन आदम जेड़ा पानी दा जखीरा है ना साडे कोल ओ खत्म हो गया है ते मैं प्यास लगी है। जदा लफ्ज प्यास आया ना बड़े ही मुस्कराए जनाबे हसन ते भिरा दा मुंह चुम के फरमाते ए प्यास लगी है या किसे उजड़े नु वसावण दा प्रोग्राम बन गया है। हुसैन आला बोले यार मेरे नाल साहब किताबा दे इस जंगल दे नाल एक बस्ती आई एक घर चिराग रोशन आई। साहब किताब साहब खाना दा नाम लिखिया है हमामा बिनते अरकम रियाही कबर दी गत ते लफ्ज लफ्ज दा जिम्मेवार के नाम है जी हमामा बिनते अरकम रियाही उम्र दी 80 या 90 साल बाबा जी। शहजादे आके दक्कल बाप कीता दरवाजा खटकाया शराफत बच्चे राणा साहब 81 या 90 साल दी ज़ईफा पहराई जेड़ी एक नजर शहजादियां दे चेहरे अल वेदी है एक नजर आसमान ते चमकदे होए चंद अल वेदी है। 237 वाले आ फिर मैं इंज क्यों ना आखा एक नजर आसमान दे चंद अल वेदी है एक नजर बतूले अजरा ते चंद अल वेदी है। शहजादियां दे माई असी तेरी दहलीज ते आया तेरा हक बनदा ही साडे तो कुछ पुछिया तू कभी जमीन अलवे दिए कभी साढ़े चेहरे वे दिए कभी आसमान अलवे दिए माई कोई बड़ी शह पे बसीरत आई शहजादे अलवे के पिया दिए मैं फैसला नहीं पे कर सकती किस दा फैसला माई दी मैनू पता नहीं पिया लगदा जेड़ी चन्न चो रोशनी निकल रही है उस नाल तुहाडियां पेशानियां रोशन हैं या तुहाडी पेशानी चो निकलदे होए नूर नाल चन्न रोशन है। बाजमात अली वलीउल्लाह हैदरी मेहरबान मेहरबान हुक्म करो शहजादे बड़े बादशाह फरमाया
माई मेरे बिरान प्यास लगी है। हुण तेरे मेरे इलाके का दस्तूर है कि जेड़ा सवाली होंदा ना सैयदादा ओदा मुंह होंदा दरवाजे आले, ते जे सवाली नु कैशा देनी होवे ओ कंड करके टुरदा है ते फिर आके को चीज देंदा है या खैरात देंदा है या सवाल पूरा करदा है। मिंबर गवाह है, खुदा दी कसम है झूठ बोलना मैं साइया का मुजरम होवा, भावे 80 साल दी बुढ़ी आई ना जहरा दिया पुत्रा नु कंड करके नहीं टुरी। आज उन्हें कदमा ते वापस आई, पानी का जाम भरिया, बादशाह की खिदमत जलीला च पेश कर दिता। हुसैन बादशाह ने पानी नोश फरमाया ते सैयद टुर गए। जदा थोड़ा जा दूर गए ना तो जनाबे हुसैन फरमाते सोना हसन जी हुसैन जंगल बियाबान होवे कोई एहसान करे सवाल पूरा करे ते जरूरत उसनु भी होवे साडा हक बनदा ही असी ज़ैफा तो पुछते भी कोई शाय चाहिए। शहजादियां घोड़े मोड़े मजलस जन्नत बन जाएगी बाबा जी जब मैं पहुंचा लिया। शहजादियां घोड़े मोड़े फिर ज़ैफा के दरवाजे ते आके फिर दस्तक की नाव की दरवाजा खटकाया माई बहर आई। शहजादी आदन माई तेन पते कोई नहीं तेरे बूवे ते आ कौन गया। माई प्यादी ये जदा तुसी जानते पे आओ ना ते मैं तुहाडी कांड वेदी रही हां इंज पता लगता है जो लोहे महफूज तुहाडी कांड ते तारी है। हुक्म कर माई जंगल जो पानी पिवाई इसका बदला मांग। हुण उम्र कितनी है ज़ैफा दी 80 या 90 साल। हमामा बिनते अरकम शहजादिया लिठा ते खामोश हो गई। हुसैन फरमाते चुप क्यों कर गई है। माई आदि ये चुप इस तो कर गई जरूरत आदि ये मंग ले ते अकल आदा ना मंग। जेदा लफ्ज जरूरत आया बंदा ओ बोले जिसने जमीर दे मालिक दा नाम हुसैन है। दुआ बोले भी तो क्या फर्क है ना भी बोले तो क्या फर्क है। जदा देना जरूरत आदि ये मंग ले अकल आदा ना मंग। शब्बीर हमामा दे पास वे क्या तेरे ज़ैफा तेरी जरूरत पूरी करने वास्ते हुसैन मदीने उठ रहे है। माई आदि मेरे को औलाद कोई नहीं। जदा कह मेरे को औलाद कोई नहीं कायनात की कीमत की सतर निकली है लबे हसन चो आदन मेरे को औलाद कोई नहीं। हसन बादशाह फरमाया माई जिस जाम हुसैन पानी पीता है पता लग सी तेरा हुसैन का रब कितना है। जिस जाम जिस प्याले च हुसैन पानी पीता है ना ओनू तकदीर दे लब लग गए ने। उस पानी पी ली खालिक तेन बेटा देसी ते ओ पुत्र लेके मदीने आ जाए। इख्तिताम टुर गई मेरी मजलिस पुत्र लेके मदीने आ जाए। अजान अकामत असी रखसा है ते तेरे बेटे का नाम ही असी रखसा है। किसी का इंतजार न करने वाला वक्त गुजर गया। मुइन मुद्दत ते खालिक अकबर ने हुसैन दे आखण ते हमामा बिनते अरकम रियाही नु पुत्र अता कीता। हुण अपने शौहर दे नाल मदीने दे पास टुर पई। सफर करती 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 पहुंच गई मदीने दे बाहर ते लोगां तो पुछदी वदीए असा उसनु मिलना है जेड़ा तकदीर ते कादर है। असा उसनु मिलना है जेड़ा रईस आजम है। असा उसनु मिलना है जेड़ा गरीब परवर है। असा उसनु मिलना है जेड़ा नामुमकिन नु मुमकिन करन वाला है। एक बंदा ज़ैफा दे शौर दे मोढ़े नु हिला के आता है जेनु हत्थां ते चाया वे ये तेरा की लगता है। उस आखा मेरा पुत्र है ते उस बंदे आखिया फिर वक्त जाया ना कर तू इंज आख मैं हुसैन नु मिलना है। इस उम्र च पुत्र अता करे तो सिर्फ हुसैन अता करे। इन्हां नूं लैके जनाबे हुसैन बादशाह दी बारगाह च आ गए। हुसैन बादशाह ने अजान अकामत आखी। अजान अकामत तो फारिग नतीजा देण लगा जी शाम तक ना याद रहा तो फिर मैं क्यों आया। इस बच्चे नूं चाह के ना जनाबे हसन बादशाह दे कोल आए ते अजान अकामत तो फारिग होके ते आ दिन चूके तू मेरा भी इमाम है। हुण असीं जिहड़े शिया ना जी असी कमजोर हाँ लोग फतवा लावण तो पहले एक मिनट ना सोचते ना देर कर दें। लोग आदन भी जिमें शिया जनाबे हुसैन नू मनते ना इंजे इमाम हसन नू नहीं मनते।
रोज असं सुनते हैं, सुनते तुम भी हो, चुप कर जाओ तो थोड़ी मर्जी। आते हैं कि जिमें शिया इमाम हुसैन नू मनदे न, इन जनाबे हसन नू नहीं मनदे। अपने कौम दा सारियां तों छोटा नमखार तर्जमान बन के शियत दा 237 खुटियां दे चक मिंबर शबीर ते खलो के इस तासर नू जायल कर देन लगा। बंदिया ने जो लोग जिवें हुसैन दी तारीफ कर देन, इंज हसन दी नहीं कर दे। वामा तुरा कमा हसन, कोई क्या जाने हसन क्या है। जेड़े बंदे दे जेन ते दिल दे मालिक दा नाम हसन, चुप रहा में दुख लगेगा। कौन है हसन जिसकी जूती उठाने वाली शख्सियत का नाम हुसैन हो, उस बादशाह का नाम हसन है। जनाबी हसन को ले आए, अजान अकामत तो फारिग होके ना फरमाने ना रखो, चूंकि तुसी मेरे भी इमाम हो, हक अदा कर दिया है, चूंकि तुहाडे मौला दा मैं फजाइल खड़ा पढ़दा, इस तो खूबसूरत नतीजा मेरी जागीरी च कोई नहीं। आदे चूंकि तुसी मेरे भी इमाम हो ते ना तुसा रखना है। इस बच्चे नू हसन अमीर अपने हत्था ते चाया, यार किस औजे सुरैया ते इसका नसीब फायदे। इलियासिया जी, जिस बच्चे का झूला हसन नमीर दे बाजू बन गए, हत्था ते चाया, आदे ना मैं रखने लगा, उन्हें मजलिस जन्नत नहीं बन जानी, मैं नतीजा पहुंचा लिया था। आदिन साजिद किराम कोल मलकुती कलम हो गया, 237 सहिता के लगन दे चक्का लिया, मैं आसमान ते 70 तारीफ कर दे महा। जब आदिन ना तुसा रखना है, हसन फरमेंदिन जे नाम मैं रखना है ना, मैं हसन दी हे दे ना, तू शबीर दी रे दे, एदा ना होर ना रख छड़िए। मैं हसन दी हे दे ना, तू शबीर दी रे दे, एदा नाम होर ना रख छड़िए। रखिया गया नाम हुर, किताब का नाम है सरकारे हुर, लिखी डॉक्टर जमीर अख्तर साहब नकवी कराची वाले आलम दीन मालिक दर्जात बुलंद फरमावे। दूसरी किताब का नाम है तुजी अजा, लिखी हुसैन बख्श साहब दहलवी। जमीर अख्तर नकवी साहब लिखते हैं कि 2 साल तक शहीदा की मेहमान रही। हुसैन बख्श दहलवी लिखता है भी 6 महीने मेहमान रही, भावे 6 महीने रही, भावे 2 साल रही, एक दिन सखी शबीर के कदमा ते हाथ रखे ने हमामा, कमदू हाथ बादशाह के कदमा ते रख क्या दिए। इजाजत होवे ते हुण कनीज वतन ते टुर जावे, बड़ी मेहमान नवाजी कीती गई, 2 साल तई मुसाफिर नु मेहमान रखी, ते हुण इजाजत दे मैं वतन ते टुर जावा। सखी फरमेंदे हमामा, वतन ते जांदियां ने कौन रोकदा है, हर किसे वतना ते जाना है, हां पर दुआ मंगी कर, शाला कोई वतन ते रहण देवे। मैं शजरातुल विदा दे कोल आके ना, तेरे ते मेरे पाक इमाम ने एक गठड़ी हमामा दे पासे वधाई, ते बादशाह फरमाया हमामा एक कफन नहीं, मैं हुसैन दा दा नहीं, अपने वारसां वसीयत करी, मेरे टुर जान दे बाद तैने कफन पवामिन, मैं कबर दी कत ताई तू लेके दहलीज जन्नत ताई तेरा जिम्मेवार हां। ते हमामा एक मैं मिन्नत करनी चाहता, जिदा लफ्ज मिन्नत आया है ना, ज़ैफा दी चीख निकल गई, सरकार दे पासे वेख के फरमेंदी है, उजड़िया नू वसावण आलिया, रोंदिया नू हसावण आलिया, तू क्यों मिन्नता करदा है। शबीरा दिन माई, वक्त हमेशा इक्को जे नहीं रहंदे, गरीब अमीर हो जांदे न, अमीर गरीब हो जांदे न, गल सुनना अपने इमाम दी ते घर ते रोना, गरीब अमीर हो जाते हैं, अमीर गरीब हो जाते हैं। मिन्नती करदा अपने पुत्र नू आखी, जिंदगी च किसे गरीब दा राह ना रोके। मैं सदके होवा, मैं बिस्मिल्ला करा, हाय तू कर सकदा यार, हां जना तेरे वास्ते चे ना मेरे वास्ते चे, अलबत्ता हाय तेरे वास्ते चे, हाय तू कर सकदा है। ये शायद पता बाबा जी माशर दी फजर ले लगना है, चाचा अमीर उस ले नजर लग जाना है, धन मैं जिदा माशर दी फजर ले मुहम्मद दी जख्मी पास के आली बेटी, एक हाथ शबीर दा सर,
दूजे हाथे अली असगर दिया बेतरतीब कठियां होया रगा। सवाल हो सकता है साजिदी करा बेतरतीब क्यों आखी? इस वास्ते आखिया जेड़ा त्रै वारी गुस्से है पता नहीं केड़े केड़े हथियार नाल रबाब दे पुत्तर नु मैं नको है। मैं बिस्मिल्लाह करा जिदा खालिक दे मंजूर है मजलिस जी है दी आवाज आ गई जिदा खालिक दे सामने आसी ना मखदूमा ते भाई शफकत आवाज आसी किबरियादी मंगो बिनते मुजेड़ा बीबी दी मजलिस से चाया हो है जरूर करेगा आदर मंगो बिनते मोहम्मद आज दुआन खाली हटावन वाला कोई नहीं आज तुहाडी शाही है बीबी आसी हुसैन दा अल्लाह मैं होर कुछ भी नहीं मंगदी के मंगदी है बीबी आपसे हुसैन अल्लाह सिर चावी ते हाई कर लवे यार तेन पता लगे तेरी हाई दी कीमत कितनी है सिर चा के हाई करी हां जी ना तेरे बस ना साजिद इकराम दे बस हाय तू कर सकदा है जरूर करी रोमन आलिया आवाज आसी मैं होर कुछ नहीं मंगदी ओ जेड़ी कालिया कपड़े आलिया दी सफ लगी हुई है इन्हां नु कुछ ना आखी ए मेरी धी दे उजड़न ते हाय कर दे ने सफर करना दुआ कर सो मालिक हर अपने मदा दे अजादार दे सफर बे खतर फरमावे गैरतमंदा हो वक्त गुजर गया पहला वैन जी और यजीद दी फौज दा जरनेल बन के करबला च हुसैन दे सामने आ गया। इस तो इक्तसार नहीं हो सकता। गुजर गई मुहर्रम दी पांच सात आठ नौ नौ और दा मुहर्रम दी दरमियानी रात बकर बिन वायल दे खैमे च एक मीटिंग हुई। इस च पांच जरनेल इकट्ठे होए इन्हें फैसला किया जरनेलां दीआं बीवियां जरनेलां दीआं बच्चियां जरनेलां दीआं भैणां अज आके दरिया ते सैर करो कल जंग होनी है ते तुसा सैर नहीं कर सकनी ओ वतन आलिया बेरिया मटी है मेरे वतन दी जदा एक काफला टुरे है ना ते बाबा जी विच पंजां बच्चियां दा काफला टुरे है जिस च एक सरकारे होर दी धी है जिस दा सिन चार या पांच साल दा है जिदा सारिया मस्तूरा सैर करके वापस हटियां ते सरकारे होर दी धी नाल दिया बच्चियां वेख्या दिए इंज आदे ने जो दुश्मन दे खेमे ने अगर दुश्मन दे खेमे होवे ना ते मेरा दिल मैनू मजबूर ना करे जो ना खेमिया को लंघा इनू सरकारे होर दी धी अक्सा शबीर दे खेमिया टुरीए इन वालिया पहाड़ में साहबदा च पहुंच आलिया इन वालिया की आवाज आई अम्मा फिजा बीबी फिजा दी ये मर जावे अम्मा तुहानू इंज उजड़दिया ना वेखा तुसी कोई इंज उजड़न दे लै खावे तुहाडियां ते पोशाकां जन्नत च आंदियां हैं जिबरील जैसे फरिश्ते तुहाडे दरबान हैं बीबी दी आवाज आंदी अम्मा फिजा रात नेरी है घोड़ियां दी हिन्न नाटे अम्मा जंगल बियाबान है देखे ना मता मेरी धी डर न जावे जनाबे फिजा रवैत कर दे मैं डिठा एक साया है जेड़ा कभी सज्जे लुड़दा है कभी खब्बे लुड़दा है फिजा समझिया कोई ज़ईफ है जेड़ा आलिया दे खेमे अल पे आंदा है नेड़े आके वतन आलिया साए दा परदा खुलिया ज़ईफ नहीं चार या पांच साल दी बच्ची है मेरी पिन्नी खैरात है जाया और अंदेशे कोई नहीं चार या पांच साल दी बच्ची है जनाबे फिजा हां नाल ला के दिन बड़ी देर कीती है यो तेरा कदा दा इंतजार पे कर दी शाबाश शाबाश गिरिया बुलंद करी यार तेरे पासे नाल गरीब दादी दी मुकान झलन आया हो जाई मैं सदके होवा गैरतमंद हो और दी थी रवैत कर दिए इस इज्जत वाली बीबी मेनू गल ना लाया है इस बीबी प्यार कीता है पता लगदा है कि पूर दी सरदार बीबी है ए खलोवेया पूरे पूर दियां मस्तूरां खड़ियां होवेंदियां ए बवेया ते सारियां बहवेंदियां आदि अल्लाह जाने इस दी अखीं च कैसा असर आई इस दी नजर च कैसी इस्तकामत आई अपनी चादर इस हाथ नाल ला के ना करबला दी रेत विछाइए ओ मोमिना जिहदी हाय निकल गई लफ्ज़ मैं आखिया हाँ वो यारां दी रात आई जिहदा शिमरे अपने हाथ नाल लुट लई आई मैं सदके होवां जमीने करबला ते चादर विछा के मेरी सैन जेड़ी बीबी दे पासे डिठा है ना उड़दी धी आदी है किसे बीबी कन्ना दे जेवर
किसे बीबी हथां दे जेवर किसे बीबी नकदी एक पल्लू दे गंड बन के ना अली बादशाह दी रुली हुई थी और दी धी दे पासे वधा के आदी वतन ते आवे आ तेरे आवण दे मुल पे जामड़ा जमाने ने पता लग जावे आ धी आई किवें आई मां टोरी किवें आई ओ तू ओसे ले आई है जदा उजड़ी नू 9 लाख जंगल च घेर ले है। मैं बिस्मिल्लाह करा और दीदिया दी पहला वेण जी एक मासूम है बीबी इस नाम सकीना सडेंदियन मेरी उंगली पकड़ के ना ते मेनू एक अलैदा खैमे च ले गई असगर दा मातमी सर चावे मेनू अलैदा खैमे च ले गई ते पिंगे तू इस लड़ हटाए आदि ये मेरी आंखी ना होवे ना मैं मंजर ना डिठा होवे आ अक्सादी एक 5 या 6 महीने दा बच्चा है जेंदे चेहरे ते करबला दी रेत जम्मी हुई है प्यास दी वजह तो दा लब नाल लब मिठिया होया है उस बच्चे अल वेख के ना सकीना पया दी असगर ओ मेरा तस्सा फेरा मंग पानी पानी दे मालिक दी धी आई खड़ी है आवाज बुलंद होई अल्लाह हाफिज ओ वल हफीज मासूमा पूछिया मासूमा एक पारा देवण वाले कौन है जनाबे सुकै ने फरमाया अक्सा ए जेड़ा दराज कांद वाला ने मेरा चाचा है 3 मिनट दी बकाया मजलिस इस ते आसरे ते मेरियां फूफियां मां दी कब्र छड़ के टुर पईयां दूजा अकबर है ए मेरा भरा है पर इस ते इसे दी भैण वतन ते रह गई त्रीजा कासिम है मेरी चाची दे 13 साल दे रंडेपे दी मेहनत ते और ओ मना ले आओ बच्चिया दी मैं बात पास उस खैमे चाहियां उस इज्जत वाली बीबी बात में गल आए जेड़ा आलिया दी गुरबत ते हाय ना करे बेशक 13 जरबा ते हाय ना करे आ दिन मेनू गल आके ना ते ओ मुअज्जमा बीबी पया दिए अपने खैमे च वापस जावे ना ते अपने प्यो नु आखी जो भैणा रोज रोज घरां चो बाहर नौ आउंदियां भैणा ते मेरे प्यो दियां भैणा ते जंगल च मेरे प्यो दियां मैं बिस्मिल्लाह करा बीबी दी आवाज आई अकबर कासिम जी फूफी अम्मा जाओ भैण नु छड़ आओ शहजादे टुर पे जदा थोड़ा जिहा दूर गए ना ते होर दी धी दी नजर अकबर दे सोने हाथ ते पै गई ओ गैरत बंदा होवे हाथ उस हाथ दी छबी है जेंदी एक उंगली नु वेख के चन्न आसमाना ते टुकड़े हो गए आई ओ गैरत मंदा जदा हाथ डिठे ना ते अक्सा दी आवाज आंदी है जी दा हाथ इतना सोहना है अल्लाह जाने आप कितना सोहना होसी शहजादे अल वेख क्या दी है चेहरे तू नकाब हटा मैं वेखा सुगरा दा वीर केड़ा सोहना है इज्जत आलिया अकबर चेहरे तू नकाब हटाया और दी धी दी चीख निकल गई तड़प के आ दी है शाला सुगरा मर गई होवे ओ जीना भैणा दे एडे सोने बिरा कोल ना होवे ना ओ कितो जींदियां होंदियां आवाज आंदी है कदी मेरा दिल करे मेनू मिल सको आवाज ले तू साडी भैण है इतने ताई पहलवान जी अब्बास दी नजर पै गई गाजिया दे अकबर कासिम जी चाचा रुक जाओ यजीद दी फौज करीब है शहजादे खड़ गए गाजी दी आवाज आंदी जा टुर जा रुल गई आलिया वतन ले अब्बास दे जा टुर जा तन को झिड़क देवे तन को तंग करे मैं सद मारी मैं लोगां दिया मुश्किलें च कम ना जड़ा के लोगां दिया मुश्किलें च कम ना होर दीदी आ दिए जमाने दी मुश्किल च कम आवण आला है कौन ओ कुड़िया ले अब्बास तड़प के आदा है मेरा नाम अब्बास है जड़ा लफ्ज अब्बास आया है होर दीदी कोलो समान आली गठड़ी जमीन ते डह पई बाबा जी दो कदम पीछे हटिए उच्चा रो के आ दीजे तू अब्बास है क्यों जंगली ज़ैनब ओ ले आया है ए उमोल बनीन दलाले रो के प्यादे तय नहीं सुनया ओ बदे पानी मंगते ने कम सदका बाले गैरत मंदा गाजी जेटा जवाना जमीन ते बह गया खुडिया लिया बच्ची दे पासे दिठा है उच्चारो के गाजी प्यादा ना रुआ हाय चोप खा गई मैं भैन फेरा दी बीच कर बल दे सहराए गाजी आदा मैं ता मर गया आई मैं बिस्
बिस्मिल्लाह करा उस बहन से आ गया जेड़ा बहन भिला तू पिन्या होया है रोमन आलिया और दीदी वापस खैमे आ गई मातमी तैयारी करे और पता है मेरी धी शबीर दे खैमे गई आई और आदा किन गई हमें तो क्यों गई हमें बच्ची प्यू दे पास वे क्या दी बाबा मैं तेरे नाल नाराज हाँ और आदा क्यों नाराज आ दी बाबा कई दिन हो गए न साडे इथा रिश्तेदार आए होए और आदा केड़े रिश्तेदार कहंदे रिश्तेदार उच्चा रो क्या दी लू कहंदा क्यों पे आए तेरिया तरावे भेड़ा चरोल या हुसैन तेरिया तरावे भेड़ा जंगला चरोल गईया हे बाबा लू कहंदा क्यों बताए गैरत मंदाओ और धी दे पास तुरे हुसैन दा मतमी है करे आदया मेरी धी मैनू गल ला बच्चिया दी नहीं बाबा मैं दुहान गल कोई नहीं लामना सैयद मतब करे है क्यों गल लामना उच्चा रो क्या दिए सैयद रुला छोड़े नी वाल भी खुला छो या हुसैन जंगल च सकीना रुल गई गैरत मंदा आखरी बैन हुन होरा के धी नुहाना लाया है आदा होर कई गल सुना उच्चा रो क्या दिए ज़ैनब दी आस बाबा फिर कहाई अब्बास बाबा हाथ में मलेंदा वेखे आए रो क्या दिए पानी नहीं तड़प दे पैनी कबूज के बाबा से बुलंद सलवात पढ़ना और जनाब के सामने नैती वाजिब अल कदर बैरुल मसाइब मुसवरे का मुज़ाकरे बैत सैयद निसार हज़रत बुखारी साहब मजलिस पाक पढ़ेंगे और ठीक एक बजे से लेकर दो बजे तक वक्फ़ा नमाज और लंगर हुसैनी का वक्फा होगा आले मोहम्मद अज़मत बाबा से बुलंद सलवात सूरतन फातिहा बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम ग़ैरिल मग़दूबि अलैहिम वलज़्ज़ालीन अल्लाहुम्मा कुल्ले वली कल हुज्जत इब्न अल हसन अलैहि सलाम सलवातो का अलै हवाला बही फियाज़े साथ व फी कुल्ले साथ वलीम व फजन व कायदन व नासरन व दलीला ऐना ता तुस्के ना हो अर्ज़ा का तौ व तमते हु फीहा तवीरा या रब्बा मोहम्मद रवाले मोहम्मद सल्लल्लाह मोहम्मद रवाले मोहम्मद वज्जल फरज आल मोहम्मद जाग अबादो शाद रहो मैं सैयदी दुआई ने जितने मौला हुसैन दी इस विची पूरी दे बैठे हो अल्लाह तुम दुनिया दे हर गम तो महफूज रखे क्यों जो मासूमीन दा फरमान है कि साडी मर्जी तो बगैर किसी बंदे दी जरूरत ही नहीं रचे मैं मामान भी किसी की जरूरत ही नहीं जो मेरे दादे हुसैन की पाक फूड़ी त्याग के पवे और अगर फरमान तो मालूम होता है कि ये मखसूस रूह है कि जड़ी अल्लाह अल्लाह के रसूल और मैं तहरून प्यारियां लगती हैं क्यों जो आम रूह इस जगह से सुबास नहीं आ सकती जो मेरा छेवा इमाम ही फरमाते हैं कि जिस घर पूड़ी बिछनी होवे ना मेरे दादे हुसैन दी फजर दी नमाज मेरी दादी जहरा उस घर आके पढ़ो इलामा शुस्त्री दी रवायत फजर दी नमाज ते सब तो पहले ज़ारते कामल च भी ये रवायत मिलती है कि इमाम फरमाइंदा मेरी दादी जहरा आके बांधी है जदो ओ आके बांधी है तो फिर सानू सारे मासूमीन उत्थे आना पे
मौला फरमाने जी दसी आने उ मलाइक आने तो मौला फरमाने जित असी हो गए तो मलाइक साढ़े नौकर उस जगह का पहरा दे निजस रूह इतने नहीं आ सके बस किबला वक्त इन्नी गुंजाइश नहीं क्यों जो मेरे छेवें इमाम फरमाइंदन के मेरे दादे हुसैन दी असल मजलस ही दरस इंसानियत है इतने इंसानों दरस मिलता है अज दी मजल मजलस दी पहली किबला जी इब्तदा में इस लफज तो करना शुरू कि जिस दा वास्ता अल्लाह की बारगाह कदी रद्द होवन दा इमकान तक ना होवे बशर नहीं जिन नहीं मलायक नहीं नबी नहीं रसूल नहीं मुशीयत दी बोली है इस नू बतूल इस नू बतूल जिन्होंने ना समझ आई हो मैं बात समझाना कि जिस दी फकत एक चादर पूरे सकलैन अंबिया दी गुनागार उम्मतां दे गुनाह ते यक लख बदले रहमत बन के छा जाए ऐसी मस्तूर नू बतूल